हेलो फ्रेंड्स, महर्षि आयुर्वेद इंडिया में आपका स्वागत है। हमारे चैनल पर नए नए वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। बदलते मौसम और प्रदूषित वातावरण के कारण लोगों में कई प्रकार की बीमारियां फैल रही हैं। सूखी खांसी भी एक ऐसी बीमारी है जो आजकल लोगों में ज़्यादा फैल रही है। आप यह जानकर हैरान रह जाएंगे कि सर्दी जुकाम होने पर यह हमारे शरीर में मौजूद बलगम और गंदगी को निकालने में मदद करता है। लेकिन जब लोगों को सूखी खांसी होती है तो ऐसे में लोगों को काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ता है, क्योंकि इस दौरान बलगम नहीं निकलता है, केवल दर्द भरी सूखी खांसी होती है। ऐसे में व्यक्ति का गला पूरी तरह से खराब हो जाता है। सूखी खांसी आमतौर पर कुछ ज़्यादा ठंडा और ज़्यादा गर्म खाने पर हो जाती है। इसके अलावा कभी कभी मौसम की गंदगी और धूल मिट्टी के कारण भी हो जाती है। ऐसे में लोग सूखी खांसी से बचने के लिए कई उपाय करते हैं, लेकिन नतीजा हमेशा अच्छा प्राप्त नहीं होता है। दरअसल हमारे शरीर को इन परिवर्तनों के प्रति अनुकूल होने में कुछ समय लगता है। कुछ उपयोगी औषधियाँ हैं जो आपको स्वाभाविक रूप से खांसी से लड़ने में मदद कर सकती है। आज हम आपको कुछ प्राकृतिक औषधियों के बारे में बताने जा रहे हैं जो गुणों से भरपूर हैं और आपको प्रभावी परिणाम दे सकती हैं। अपनाएं सूखी खांसी को ठीक करने के कुछ प्रभावी घरेलू उपचार जो अब हम बताने जा रहे हैं। तो सबसे पहली विधि है सफ़ेद फिटकरी। सफ़ेद फिटकरी अपनी ज़रूरत अनुसार ले लें, तवे पर रखकर फुला लें, फिर अच्छी तरह बारीक करके बराबर वजन चीनी मिलाकर रख लें। 2 चुटकी दवा चाय के साथ सुबह शाम लें। ठंडी चीज़ों, दही, चावल, खट्टा, ठंडे पानी का परहेज करें। नोट करने वाली बात यह है कि यह फिटकरी का फूला बहुत रोगों पर काम करता है। ये जो मैं दूसरी विधि बताने जा रही हूँ, ये मेरा परीक्षित और मेरा अपना नुस्खा है जो मैं अपने परिवार वालों पर हमेशा आजमाते रहती हूँ और ये 100% सफल इलाज है। किसी भी प्रकार का सर्दी हो, खांसी हो, कफ हो, सब में ये रामबाण है। आप इसे ज़रूर आजमाएं फ्रेंड्स। इसके लिए सामग्री चाहिए 1 बड़ा चम्मच अदरक, 1 बड़ा चम्मच अजवाइन, 1 बड़ा चम्मच गुड़, 1 बड़ा चम्मच हल्दी और 1 बड़ा चम्मच घी। सबसे पहले घी को गर्म कर लें, उसमें अदरक और अजवाइन डाल दें। जब ये दोनों अच्छी तरह से पक जाए तो उसके बाद आप हल्दी डालें और गैस बंद कर दें। गैस बंद करने के बाद आप उसमें 1 चम्मच गुड़ डालें। अच्छी तरीके से मिला करके रात में खाना खाने के बाद इसको आप हल्का गुनगुना चबा चबा कर खाएं। उसके बाद फ्रेंड्स पानी नहीं पीना है। आप उसके बाद 2 लौंग घी में भुना हुआ उसको मुंह में रख कर के सो जाइए। ये नुस्खा सिर्फ 3 या 4 दिन करना है, उसके बाद नहीं करना है। आपको अगर और चाहिए तो आप कर सकते हैं, लेकिन ये 3 से 4 दिन में ही आपकी किसी भी तरह की भी खांसी हो, सर्दी हो, जुकाम हो, किसी भी तरीके की परेशानी हो, कफ को लेकर के 100% कारगर उपाय है। आप इसे करें और ज़रूर आप मुझे कमेंट करें। फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैंने आपको 2 तरह की विधि बताई है। आप इन दोनों विधि का प्रयोग करें और हमारे कमेंट बॉक्स पर कमेंट करें कि आपको ये विधि कैसा काम किया है। अगर आपको हमारा ये विधि और हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।